साइड से माती टाका जरा पेड़ लगाने का काम हमारा चलते रहता है ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, क्योंकि अगर पेड़ बचे रहेंगे तो पर्यावरण बचा रहेगा। और हम लोग ये छोटी छोटी बात को जो है नजरअंदाज कर देते हैं। पेड़ है तो हम लोग हैं, बस इतना हमको ध्यान में रखना है और जितना हो सके लोगों को कोशिश करनी है कि अपने घरों के पास एक जरूर पेड़ लगाए, क्योंकि अगर ये पेड़ अगर बचे रहेंगे तो ये पर्यावरण बचा रहेगा। बस इससे ज्यादा मैं कुछ कहूंगा नहीं। धन्यवाद।